तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सचिन और सिंपल एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम एक ख़राब यूएसबी केबल को ऐसे रिपेयर कर रहे हैं कि कभी ख़राब नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे का बटन को दबा लें। तो फ्रेंड्स, चलिए इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। ये काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है, देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।